हेलो फ्रेंड्स, देसी व्यंजन चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने वाली काढ़ा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे पीने से हमें रोगों से लड़ने की ताकत मिलेगी। सर्दी या खांसी में इसे पीने से बहुत ही राहत मिलती है। तो चलिए इस इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 4 छोटी इलायची लिया है, 1 छोटी चम्मच अजवाइन लिया है, 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी का लिया है, 1 छोटी चम्मच काली मिर्च लिया है, 6-7 लौंग लिया है, 1 तेज़पत्ता लिया है, हाफ नींबू लिया है, अदरक 1 इंच टुकड़ा लिया है और गुड़ लिया है। सबसे पहले पैन में 3 कप पानी डाल देना है। पानी को बॉईल होने के लिए रख देना है। अदरक को एक ग्रेटर से ग्रेट कर लेना है। इस तरह से मैंने अदरक को ग्रेट कर लिया है। अब इसे पानी बॉईल हो गया है, इसमें डाल देना है। दालचीनी को भी छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर डाल देना है। तेज़पत्ता को भी डाल देना है। काली मिर्च को थोड़ा दरदरा कूट लिया है, उसे भी डाल देना है। अजवाइन को डाल देना है। लौंग को भी थोड़ा दरदरा कूट लिया था, उसे भी डाल देना है। सभी को पानी में डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आंच को मीडियम स्लो करके इसे 10 मिनट के लिए ढक देना है। अब 10 मिनट हो गए हैं। पानी भी 3 कप मैंने डाला था, अब ये 2 कप हो गए हैं। अब इसमें गुड़ डालकर इसे भी पिघला लेना है। अब गुड़ हमारा अच्छी तरह से पिघल गया है। अब इसे छन्नी से छान लेना है। इसे गर्म ही पीना चाहिए। सारे इंग्रेडिएंट्स को मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अब इसमें 2-3 बूंद नींबू का रस डाल देना है। ये जो बच गया है इसे मसाला चाय बनाने में यूज कर सकते हैं। इस तरह हमारा टेस्टी काढ़ा सर्व करने के लिए रेडी है। इसे आप सुबह में ब्रेकफास्ट के बाद पी सकते हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो इसे लाइक करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें और मेरे चैनल देसी व्यंजन को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।